नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी सीजीएल की 2017 की टाइपिंग शुरू कर दी गई है। मतलब कि उसकी डीवी की डेट्स और जो स्किल टेस्ट की डेट्स हैं वो ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी हैं। इसके बाद जो एग्ज़ाम होगा जो कि मोस्ट प्रोबेबली अगस्त में ही हो जाएगा, तो वो होगा एसएससी सीएचएसएल की टाइपिंग का। तो एक जो लेटेस्ट नोटिस यहाँ पर एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सर्च कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से आपको मिल जाएगा। और ये नोटिस रिलीज हुआ था 10 जून को। मैं थोड़ा सा डिले हो गया था क्योंकि एक्चुअली बाहर था। तो एक काफ़ी बहुत ही इम्पोर्टेंट या ये कहूँ कि गेम चेंजर अपडेट दिया गया है उसमें, खास करके ओएच और वीएच कैंडिडेट के लिए। तो वो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्यों ये ऐसा दिया गया है और इससे क्या इम्पैक्ट आपकी टाइपिंग स्किल्स पर पड़ेगा। तो सबसे पहले लेकर चलता हूँ आपको उसी नोटिस पर और आपको बताता हूँ कि आप वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसे देख सकते हैं। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको जो एक ये नोटिफिकेशन दिया गया है 10 जून को, कोरिंडगम रिलेटेड टू कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल एजुकेशन 10+2 2017 के लिए। इस नोटिस को आप डाउनलोड कीजिए, आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा कि क्या चेंजेस जो हैं वो लाए गए हैं। और इसे मैं कंपेयर करके दिखाऊंगा कि कितना ड्रामेटिक चेंज ये दिया गया है। और ये कहना काफ़ी मतलब गलत बात होगी कि एंड मोमेंट पे ये चीज़ बताई गई है, क्योंकि अब आपको बेयरली आप ये कह सकते हैं कि 1.5 या 2 महीना तो नहीं, 1.5 महीना ही आपको मिलेगा। अगर जो आपकी जो रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं उसमें आप चेंज ला सकते हैं, तभी आपका सिलेक्शन पॉसिबल होगा। क्योंकि टाइपिंग टेस्ट अगर आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो आपके स्कोर का कोई मतलब नहीं रह जाता है। तो मैंने ये ऑलरेडी डाउनलोड कर दिया है और मैं दिखाता हूँ कि इसमें क्या दिया गया है। ये वो नोटिस है जो डाउनलोड किया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं क्लियरली दिया गया है कि कुछ चेंजेस किए गए हैं टाइपिंग की टाइमिंग्स और डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले दिया गया है कि कैंडिडेट में रेफर टू पैरा 13.2 एंड 13.3 ऑफ द ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी मैं आपको दिखाऊंगा कि वहाँ पर क्या दिया गया है और अब क्या चेंजेस लाए गए हैं। तो विद दिस रिगार्ड ड्यूरेशन ऑफ कंपनसेटरी टाइम फॉर द स्किल टेस्ट हैज़ बीन रिड्यूस्ड। मतलब कहने का मतलब है कि आपको जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई रिवीजन नहीं है, उनके लिए वही टाइमिंग है कि अगर आपको डीईओ पोस्ट के लिए बुलाया गया सीएचएसएल में तो आपको 15 मिनट्स का टाइम मिलेगा, और पीएएसए और एलडीसी के लिए तो आपको 10 मिनट्स का टाइम मिलेगा। लेकिन जो कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वाले कैंडिडेट्स हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पे चेंज किया गया है और ये चेंज ड्रामेटिक किया गया है। सबसे पहला देखते हैं जो स्किल टेस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर का। तो उसमें दिया गया है कि द अफेक्टेड जो ये कैंडिडेट्स है जिनकी डिफॉर्मिटी इन राइटिंग हैंड है और 40% डिसेबिलिटी एंड अबव जिनका भी है। तो ये डिसेबिलिटी परसेंट ये शायद आप मुझसे बेहतर जानते होंगे क्योंकि आपका सर्टिफिकेट है। तो जो आपका टोटल टाइम है वो आपको 20 मिनट्स अलॉट किया जाएगा। मतलब कि जो रेगुलर टाइमिंग्स है एग्ज़ाम का वो होता है आपका 15 मिनट्स, सबका जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनके 15 मिनट्स होते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट ही एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। ये बात आप ध्यान से सुन सकते हैं प्लीज़। मैं आपको दोबारा से बता दूं कि जो 15 मिनट्स डीईओ के एग्ज़ाम के लिए, डीईओ के स्किल टाइप टेस्ट टाइपिंग के 15 मिनट्स की आपकी टाइपिंग होती है, आपको आपके डिफॉर्मिटी की वजह से 5 मिनट ही एडिशनल दिए जाएंगे। जबकि पहले अगर बात की जाए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था 2017 का, उसमें ये आपको काफ़ी ज़्यादा मिल रहा था। उसमें अराउंड आपको 35 या 30 मिनट्स का टोटल टाइम मिल रहा था। जबकि अब आपको सिर्फ टोटल टाइम जो मिल रहा है वो मिल रहा है 20 मिनट्स का। तो सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट की एडवांटेज आपको डीईओ में मिल रही है। और साथ ही साथ जो एलडीसी जेएसए पीएएसए वाली पोस्ट है उसमें भी आपको सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट का ही एडवांटेज मिलेगा। आप देख पा रहे होंगे सिर्फ 5 ही मिनट का एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि 10 मिनट की नॉर्मल टाइपिंग होती है जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं उनकी। और बाकी जो आपको अपनी अपनी रिजर्वेशन की वजह से जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन आपकी डिफॉर्मिटी की वजह से आपको 5 मिनट का एडवांटेज दिया जाएगा। और ये एडवांटेज, इस एडवांटेज को मैं कंपेयर करूंगा कि जो 2017 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब रिलीज हुआ था, आई थिंक 1 या 1.5 साल पहले, जब भी मतलब वो नोटिफिकेशन आया था, तो उसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि उसमें कितना दिया गया था और ये नोटिस अब क्यों आया है।
वो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो आपने देखा कि ये नोटिस में जो अपडेट है वो चीज़ है, और फर्दर ये दिया गया है कि बाकी चीज़ों में कोई भी मतलब चेंज नहीं रहेगा, जो आपकी रिजर्वेशन है वो चीज़ मिलेगी आपको। और एक और चीज़ अगर आप नहीं जानते तो वो मैं आपको बता दूं कि जो क्वालिफाइंग नेचर ऑफ टाइपिंग टेस्ट है उसमें सिर्फ और सिर्फ 2 या 3% का आपको एडिशनल एरर परसेंटेज एडमिसिबिलिटी में ही आपको वो मिलता है, एडवांटेज मिलता है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा गलती करेंगे तो भी आपको एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि ये क्वालिफाइंग पेपर है और इसकी स्कोर्स काउंट नहीं होते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ 2017 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के पैरा नंबर 13.2 और 13.3 पर, जहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि वहाँ पर कितनी स्पीड दी गई थी, कितना टाइम दिया गया था। और अब जो नोटिस है इसमें आपने क्लियरली देख लिया है आई थिंक कि डीईओ पोस्ट के लिए 20 मिनट्स और टाइपिंग जो एलडीसी पीएसए के लिए 15 मिनट्स देगी। चलता हूँ 2017 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। ये है 2017 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि रिलीज़ की गई थी। जब भी आप देख सकते हैं इसमें क्लोजिंग डेट्स वगैरह बताई गई हैं। तो इसमें हमें जाना है पैराग्राफ नंबर 13.2 पर, जहाँ पे कि मेंशन किया गया है कि आपका जो स्किल टेस्ट या डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होता है उसमें कितनी स्पीड्स आपको रिक्वायर्ड होती हैं और कितना आपका मतलब एरर परसेंटेज एडमिसिबिलिटी होती है। तो वो चीज़ पर मैं आपको स्क्रॉल डाउन करके ले जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये है 13.2 फॉर स्किल टेस्ट फॉर डाटा एंट्री ऑपरेटर। ये 2017 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप इसे गूगल कर सकते हैं। ये 100% ऑथेंटिक चीज़ है, इसमें कुछ भी एडिशन मेरी तरफ से नहीं है। जो भी चीज़ है वो 100% जेन्युइन है। तो आप देख सकते हैं ये जो पैराग्राफ दिया गया है ये दिया गया है नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें कि 15 मिनट्स विल बी अलाउड फॉर डीईओ पोस्ट। जो सीएजी वाला है उसमें आपको स्पीड होनी चाहिए 50 वर्ड्स पर मिनट। और जो दूसरा डीईओ इन अदर डिपार्टमेंट्स देन सीएजी उसमें होनी चाहिए आपकी 27 वर्ड्स पर मिनट। लेकिन अब जो नोटिस आया है वो इन स्टूडेंट्स का, इन कैंडिडेट्स का आया है। तो वो चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ। देखो ये यहाँ पे दिया गया है कि आपको कितना टाइम मिलेगा। ये चीज़ देखिए, ये वाला पैराग्राफ जो की पॉइंट है, ये चीज़ है वो जो मैं आपको बताना चाह रहा था। इसमें दिया गया है कि वी एच ओ एच कैंडिडेट्स डिफॉर्मिटी इन राइटिंग हैंड विद 40% एंड अबव विल बी अलाउड 35 मिनट्स इंक्लूडिंग कंपनसेटरी टाइम ऑफ 20 मिनट्स। तो वही मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ कि जो पहले 20 मिनट का एडिशनल टाइम दिया गया था वो अब रिड्यूस करके सिर्फ 5 मिनट कर दिया गया है। देखिए 15 मिनट्स की आपकी नॉर्मल टाइपिंग होती है जो बाकी स्टूडेंट्स देंगे, और पहले क्या था कि आपको 20 मिनट्स का एडिशनल मिलता था और आपका टाइम होता था 35 मिनट्स टोटल। लेकिन अब ये रिड्यूस कर दिया और सिर्फ 5 मिनट का आपको एडिशनल टाइम मिलेगा और टोटल टाइम आपका हो जाएगा 20 मिनट्स। ये चीज़ आपके दूसरे जो नोटिफिकेशन में मैं पहले दिखाया वो उस चीज़ में आप समझ गए होंगे। तो ये चीज़ अभी लेटेस्ट कुछ ये कहें कि चेंजेस आए हैं जिस वजह से ये चीज़ की गई है, टाइम रिड्यूस कर दिया गया है। साथ ही साथ अगर ये था डीईओ पोस्ट के लिए, अगर आप 13.3 पर जाएंगे तो ये 13.3 का नोटिस है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि टाइपिंग फॉर द पोस्ट ऑफ जेएसए, एलडीसी एंड पीएएसए। तो इसमें भी जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनकी टाइपिंग आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनकी टाइपिंग ये रही, उनकी टाइपिंग जो मांगी गई है वो है इंग्लिश के लिए 35 वर्ड्स पर मिनट और हिंदी के लिए 30 वर्ड्स पर मिनट। तो इसमें भी जो आप देख पा रहे हैं कि ओ एच और वी एच कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एडिशनल टाइम दिया गया है। कितना? 30 मिनट्स का टोटल टाइम दिया गया है, जिसमें कि आपकी जो 10 मिनट्स की होती है वो नॉर्मल स्टूडेंट्स की रहती है, और जो आपको 20 मिनट्स का एडिशनल टाइम मिलता है उसको अब रिड्यूस कर दिया गया है। और उस 20 मिनट्स की बजाय आपको सिर्फ 5 मिनट्स का ही एडिशनल टाइम मिलेगा। तो ये चीज़ एक, ये कहें कि लास्ट मोमेंट पे कह सकते हैं कि आप चेंजेस किए गए हैं, लेकिन अभी भी आपके पास अराउंड 45 to 50 डेज हैं। अगर आप चाहें तो आप अपनी स्पीड इंक्रीज़ कर सकते हैं और इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि देखिए 35 मिनट्स काफ़ी ज़्यादा हो जाता है डेफिनेटली। और ये चीज़ कुछ सोच समझ कर ही ये चीज़ का डिसीजन लिया गया होगा, और ये चीज़ फाइनल है क्योंकि एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिस डाल दिया गया है।
और इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए एक और प्रूफ मैं आपको दिखाता हूँ कि ये चेंजेस कब आए और इसके बाद जो इफ़ेक्ट हुआ है वो किस चीज़ पर इफ़ेक्ट हुआ है। उससे पहले मैं बता दूं कि टाइपिंग टेस्ट में कोई भी आप लोग स्किप नहीं कर सकते हैं अगर आप डीईओ के लिए जा रहे हैं तो, क्योंकि डीईओ में टाइपिंग टेस्ट मैंडेटरी है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ एसएससी सीएचएसएल 2018 की नोटिफिकेशन पे। ये इससे पहले जो नोटिस दिखाया था वो था ऑफिशियल नोटिस जो साइट पे अवेलेबल था, जिसमें कि ये बताया गया था कि 17 का जो स्किल टेस्ट होगा उसमें आपका टाइम रिड्यूस कर दिया गया है। ये है जो 17 का नोटिस है, इसमें आपका बताया गया जो ये 2017 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसमें जो कि रिलीज़ हुआ था काफ़ी पहले। और इसमें जो ये टाइम था ये आपका 20-20 मिनट का एडिशनल टाइम मिल रहा था आपको, अब सिर्फ 5 मिनट का कर दिया गया है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ 2018 के नोटिफिकेशन पे जो रिसेंटली रिलीज़ हुआ था, मतलब कह सकते हैं शायद फेब में, जहाँ तक मेरा आइडिया फेब में रिलीज़ हुआ था या उससे पहले रिलीज़ हुआ था। तो वहाँ पर अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखेंगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ही ऑलरेडी ये चीज़ चेंज कर दिया गया है। जो ये आपका एडिशन जो टोटल टाइम आपका ये 30 मिनट्स का है एलडीसी पोस्ट के लिए, ये आपका 15 मिनट्स का कर दिया गया है। मैं आपको लेके चलता हूँ 2018 के नोटिफिकेशन पर, वहाँ से चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। ये है 2018 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, इसे भी आप आराम से गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं और आप खुद ब खुद इसे चेक कर सकते हैं कि इसमें जो चेंजेस आए हैं वो कितने ड्रामेटिक हैं। और ये मतलब जो नोटिफिकेशन स्किल टेस्ट 2017 को लेकर जो डिमांड की जा रही है कि आप अगर आप कैटेगरी में हैं, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में हैं, तो भी आपकी स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये चीज़ इस नोटिफिकेशन में पहले से ही डिक्लेयर कर दी गई है। मैं आपको सीधा ले ही चलता हूँ 13 पॉइंट सेक्शन पे, ताकि आप समझ पाएँ कि क्या चेंजेस किए गए हैं। और वो नोटिफिकेशन बाद में आने का मतलब इसलिए आया गया है क्योंकि जो 2017 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन था वो काफ़ी पहले रिलीज़ हुआ था और अमेंडमेंट ऑलरेडी बीच में कर दिए गए होंगे इस चीज़ को लेकर। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा, जी हाँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आप पेज नंबर 14 पर आप डायरेक्टली रेफर कर सकते हैं। तो सबसे पहले दिया गया स्किल टेस्ट फॉर डाटा एंट्री ऑपरेटर। तो ये जो चीज़ दी गई, ये चीज़ दी गई है नॉर्मल कैंडिडेट्स के लिए, जिसमें कि आपको आपकी स्पीड फर्निश करनी पड़ेगी अगर आप सीएजी के लिए जा रहे हैं तो 50 WPM और अदर डिपार्टमेंट्स के लिए 27। अब इसमें जो चीज़ दी गई है वो मैं आपको दिखाता हूँ वीएच और ओएच कैंडिडेट्स के लिए। जस्ट अ सेकेंड। जी हाँ, ये देखिए आप ये सेक्शन पर देख सकते हैं पॉइंट नंबर 13.7.5.4, कैंडिडेट्स एलिजिबल फॉर सब्सक्राइब एज पर पैरा नॉर्म्स ऑफ 8.1 एंड 8.2 विल बी गिवन कंपनसेटरी टाइम ऑफ 5 मिनट्स, देयरफॉर ड्यूरेशन ऑफ स्किल टेस्ट फॉर सच कैंडिडेट्स विल बी 20 मिनट्स ओनली। तो जो 2017 में ऑफिशियल नोटिफिकेशन था जिसमें कि आपको स्किल टेस्ट में 35 मिनट्स टोटल मिल रहे थे, वो चीज़ चेंज कर दी गई है ऑलरेडी 2018 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। और इसी बात को कंफर्म करने के लिए जो 2017 का स्किल टेस्ट होगा वो भी आपका सिर्फ 5 मिनट की कंपनसेटरी टाइमिंग के साथ होगा। ये था एल डी सॉरी डीईओ पोस्ट के लिए। और जो एल डी सी जी एस ए पोस्टिंग असिस्टेंट sorting असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो नोटिस दिया गया है, इस पैराग्राफ में आप चेकआउट कर सकते हैं इसे आसानी से। ये देखिए, ये दिए गए हैं यहाँ पर, कैंडिडेट्स एलिजिबल फॉर स्क्राइब एज पर पैरानॉर्म्स विल बी गिवन कंपनसेटरी टाइम ऑफ 5 मिनट्स ओनली। तो जो आपका कंपनसेटरी टाइम्स पहले 20 मिनट हुआ करता था वो अब 5 मिनट रिड्यूस कर दिया गया है। तो बेसिकली ये कह सकते हैं कि आपका 15 मिनट्स का लॉस, कह सकते हो कि 15 मिनट्स का लॉस कर दिया गया है। बट 15 मिनट्स की टाइपिंग अब आपके लिए इसलिए की गई है क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि जो कैंडिडेट्स हैं वो काफ़ी स्पीड में हो ताकि देश की प्रगति काफ़ी अच्छे से हो। तो इस वीडियो में बेसिकली हमने यही बात करनी की थी कि जो ओएच और वीएच कैंडिडेट्स हैं वो सभी इस नोटिफिकेशन को अच्छे से समझ लें और इसके अनुसार ही अपनी प्रैक्टिस करें। अब लास्ट स्टेज में आकर कोई भी अपना एग्ज़ाम मिस करना नहीं चाहेगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक्स पर चेकआउट कर सकते हैं। स्किल टेस्ट से रिलेटेड ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स डिस्कस ऑलरेडी कर दी गई हैं। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ।
और जो भी ओ एच वी एच कैंडिडेट्स हैं या आपके जो भी ग्रुप्स हैं डिसेबल्ड डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट्स का, वहाँ पर भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकें और समझ सकें कि जो न्यू नोटिफिकेशन आई है उसमें क्या चेंजेस हैं। इस वीडियो में इतना ही, बने रहिए हमारे साथ और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।